बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसुची बड़ सूचना नुआ अपडेट शीत आहरी कमिब बढ़िब तापमात्रा विभिन्न जिले में जारी रहिब घन कुहुड़ी 27 रु वर्षा संभावना एसबू जिला को सतर्क सूचना येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपड़ देखुंट आज ताजा खबर तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन आज भिडियो जाना पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडियोटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही भिडियो देखुं पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज राज्य में कांभा शीत होता बेले शीत आहरी कमिब तेज आसंता 4 दिन पर वर्षा नहीं संभावना सेपटे बढ़िब दिन तापमात्रा वरिष्ठ पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक यह पूर्वानुमान करते सेपटे पश्चिमांचल प्रभाव में आसंता 27 तारिख फेब्रुआरी 2 मध्य राज्यर किछि स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशक उमाशंकर दास सूचना देते तेज राज्य में आहरी 2 दिन घन कुहुड़ी रहिब। आज कोरापुट रायगड़ा कंधमाल कलाहांडी नयगढ़ कटक खोर्धा और जगतसिंहपुर में घन कुहुड़ी दृश्यमान हेब बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। प्रोफेसर पशुपालक कहते कालिठारु राज्य में विशेष कुहुड़ी संभव नहीं तेबे कालिठारु उपकूल में सर्वनिम्न तापमात्रा 1 डिग्री बढ़िब पर 5 दिन जाए यह अपरिवर्तित रहिब। अभ्यंतरीण दक्षिण में रातिर तापमात्रा बढ़िब काली सुधा प्राय 3 डिग्री बढ़िब। 26 तारिख जाए यह अपरिवर्तित रहिब। उत्तर अभ्यंतरीण में रातिर तापमात्रा बढ़िब तेबे 26 पर 5 डिग्री बढ़िबा जोगु शीत आहरी कमिजिବ बोली से आकलन करिसथि। सेबळे श्री दास कहिसथि आगको पश्चिमांचलर प्रभाव ओडिशा पर रहिब। कालिठारु यह पश्चिम हिमालय उपरे प्रभाव पकई पारे। यह प्रथमे उत्तर भारत उपर पड़िब तेबे 27 तारिख फेब्रुआरी मास 2 जाए राज्यर किछि स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा हेबार संभावना से कहिसथि। एबे लालिना चलीछि एप्रिल मासरे एल निनो साउथर्न ओसिलेशन ENSO न्यूट्रल रहिब। जून मासरे एल निनो स्थिति आसी पारे। मौसुमी आरंभरू न्यूट्रल और मध्यमकरे एल निनो रहिबा नै विभिन्न मॉडल आकलन करिसथि। तेबे एल निनो हेले मौसुमी वर्षा रे अनियमितता देखा दिए। पूर्व वर्ष गुड़िकरे एभली स्थिति होइछे। फेब्रुआरी मार्च एप्रिल और मे मासरे तापमात्रा स्वाभाविक ठारू अधिक रहिबार संभावना रही बोली बहु मॉडल पूर्वानुमान करिसथि। तेबे एथिला वर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं आगको नुआ अपडेट पई आम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एको नुआ भिडियो रे से पर्यंत मो रहिली जय जगन्नाथ।